चिकनू, ओ चिकनू, चिकनू क्या देखो जामुन मेरे लिए नहीं लाया। जामुन खा के आए हैं दोस्तों ये। देखो चिकनू के मुंह में है जामुन, देखो मेरे लिए नहीं लाया तू। देख कितनी सारी ये गुठलियाँ निकाल के डाली हैं इन्होंने जामुन की, देखो। और ये रेलवे ट्रैक के पास जाते हैं, उधर हैं 3 जामुन के पेड़। शाम को दिखाऊंगा दोस्तों आपको मैं। हाँ अभी 12 बज गए हैं, ये पानी पानी पीने आए हैं। पन्नी केले खाएंगे, केले देते हैं इनको। चिकनू आजा झूले पे, आजा। चलो चलो मितवा ओ चिकनू, चलो चलो। ले गया चिकनू, ले ले बन्नी, बन्नी ले। मोटो ठकुराइन इधर बैठी हो, तुमसा कोई प्यारा कोई मासूम नहीं है। मोटो तुम क्या चीज़ हो, खुद तुम्हें मालूम नहीं है। खा तो लो पहले वो। और मेरे लिए जामुन कोई नहीं लेके आया तुम में से। हाँ नंदिनी लो। हाँ झूले पे बैठ गए, झूले पे बैठ गए। अरे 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 गब्बर सिंह ने उतार दिया। टिल्लू, विधायक जी। अरे टिल्लू मिला नहीं तुझे, ले। हाँ विधायक, ले। विधायक जी, अरे अरे बाबू को घुड़की, अरे एक लो। ले टिल्लू, ले पकड़। लाड़ नहीं करने देते हैं। बाबू को घुड़की, बाबू को। इधर आ, ले आजा। यहाँ बैठे खा आराम से तू। दोस्तों अभी इनको केले दिए थे, मैं खाना खाने लगा, आ गया। ले आराम से बैठ के खा इधर। देखे बाबू जामुन खा के नहीं आया तू, जामुन मेरे लिए नहीं लाया। दोस्तों खाना खा लो, जा रहा है। दोस्तों दोपहर को अभी मैं भी थोड़ा सा आराम करके आया हूँ सोकर थोड़ा सा, और ये लोग भी सो रहे हैं। देखो एक और पहले घूम के गया था तो ये मस्त खराटे लेके सो रहा था। देखो जैसे चला नहीं जा रहा है, इतना नींद में है बाबू। है बाबू, दोपहर को नींद आती है यार गर्मियों में। देखो और विधायक जी के चल रहे, देखो देखो विधायक जी, विधायक जी ये क्या है, ये क्या है विधायक जी। ऐसे कौन सोता है। हम बाबू को कैसे पढ़ाएंगे। है बाबू कैसे पढ़ाए तू, कैसे पढ़ाए तू। ऐसे सोते हैं, हैं है बाबू। बाबू ऐसे सोता है मेरा बच्चा। बाबू बिल्कुल आंखें खोल के सोता है तू। आंखें खोल के सोता है ये। इतनी भयंकर नींद आ रही है। चलो वही कह रहा होगा डिस्टर्ब मत करो मुझे। हाँ डिस्टर्ब करे जा रहे हो, है ना बाबू। चल ठीक है, सो जा आराम से।
सो जा, आ गया निकल ले।